ਧੰਨ ਧੰਨ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰੂ ਅਵਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ ਗੁਰੂ ਰੂਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਜੈ ਗੁਰਦੇਵ ਧੰਨ ਗੁਰਦੇਵ ਧੰਨ ਧੰਨ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰੂ ਅਵਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਆਪਣੀ ਪਾਵਨ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਣੀ ਮੇ ਇੱਕ ਰਾਜਾ ਕੀ ਉਦਾਹਰਨਾ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਕਿ ਕੈਸੇ ਉਸੇ ਸਭਾ ਮੇ ਬੈਠੇ ਬੈਠੇ ਆਪਣੇ ਸਿੰਘਾਸਨ ਪਰ ਨੀਂਦ ਆਦੀ ਹੈ सा संगत जी ये जो उदाहरण है सदगुर अवदास महाराज जी हमें क्यों दे रहे हैं और क्या, क्या पावन पवित्र अमृत बाणी में हमें समझाने की कोशिश कर, कर रहे हैं अमृत बाणी का श्रवण करें और जानने की कोशिश करें कि एक राजा के उदाहरण देकर सदगुर अवदास महाराज जी हमें क्या सिखा रहे हैं नरपत एक सिंहासन सोया सुपने, सुपने पया पिखारी अछत बिचरित दुख पाया सोगत, सोगत हमारी सांग जी एक, एक बार, बार, की बार की बात, बात है सतगुरु अवदास महाराज जी फरमाते हैं कि एक समय था एक राजा अपने दरबार में बैठा है, है। सभा लगी हुई है जी।, जी, गर्मी, गर्मी का मौसम था, था। और, और अचानक राजा को, को सिंहासन पर बैठे बैठे नींद आ जाती है और जी, जी वो राजा नींद में एक में सपना, सपना, सपना देखता है और सपने में क्या देखता है सास संगत जी के दुश्मन देश ने उस पर हमला कर दिया हमला करकर उसको अपना गुलाम बना लिया उसको, उसको निवस्त्र कर दिया, दिया गया साध संगत जी और, और उस क्षेत्र में उस इलाके में, में, में संगत जी ये ऐलान किया, किया गया उस राज्य स्राज में किसी ने राजा की कोई मदद नहीं करनी इसको ना जल देना है ना अन्न देना है ना कोई कपड़ा देना है साध संगत जी शरण तो बिल्कुल भी नहीं देनी और ये ऐलान किया गया अगर किसी ने राजा की मदद की उसको, उसको मौत के घाट के उतार दिया जाएगा, जाएगा। अब जो, अब जो, जो राज के लोग थे सासंग जी, सासंग जी बड़े डर गए। अगर हमने, तो हमने राजा, राजा की मदद की, की, की तो हमें अपनी जान, तो हमें अपनी जान देनी पड़ेगी और सात संगत जी राजा कभी इस दर पर जाता है कभी किसी घर में जाता है कभी दूसरे घर में जब उसको प्यास लगती है वो पानी मांगता है पर कोई पानी नहीं दे रहा डरता जान का और सा संगत जी, संग जी भूख लगती, लगती है खाना मांग रहा है, है कोई खाना नहीं दे रहा राजा बड़ा हैरान है, है कि मैंने, मैंने इतनी इतनी वो सेवा भिखारियों सेवा की तरह घर घर में जाता है कि कोई मुझे पानी दो और कोई मुझे खाना दो कोई उसकी मदद नहीं कर रहा सांग जी ये सब कुछ राजा अपने सपने में देख रहा था और फिर सात्संगत जी जब उसे बड़ी, बड़ी भूख लगी उसने, उसने देखा कि एक मंदिर है मंदिर में सात्संगत जी कोई सेठ था, था वो लंगर लगा रखा था, था, था उसने भिखारियों की लाइन में वो लंगर बांट रहा था और राजा से रहा नहीं गया बड़ा भूखा है प्यासा है वो उन भिखारियों की लाइन में जाकर बैठ गया और जब सात्संगत जी सेठ ने राजा को लंगर दिया उसके हाथों पर लंगर रखा प्रसाद रखा संगत जी दो जानवर वहां पर लड़ पड़ते हैं और उस लड़ाई में राजा का जो लंगर था प्रसाद था वो नीचे गिर जाता है है इतने में क्या होता है? जी, दो आते हैं और उस प्रसाद को खा जाते हैं राजा बड़ा दुखी कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है और राजा सास संगत जी जोर जोर से रोने लगता है और जब राजा जोर जोर से रोता है ना सास संगत जी उसकी, उसकी नींद खुल जाती थी थी है।, है उसका, उसका सपना टूट जाता, जाता है।, है और उसे, तो उसे जाग आती है और वो, वो देखता है कि वो सिंहासन पर ही बैठा है और सात संगत जी और वो परमात्मा का शुक्रगुजार होता है परमात्मा को धन्यवाद करता है कि परमात्मा तेरा शुक्र लाख लाख शुक्र के मैं भिखारी नहीं हूं मैं राजा ही हूं और सात संगत जी सतगुरु जी हमें ये क्यों बता, बता रहे हैं इस राजा की कहानी इस राजा का प्रसंग क्यों बता रहे हैं क्योंकि सत्संग जी जैसे वो राजा सिंहासन पर बैठे-बैठे सो -बैठे गया ना हम भी सत्संग जी इस संसार में आकर वो परमपिता परमात्मा ने हमें राजे बनाकर ही भेजा है पर हम अज्ञानता की नींद में आकर सत्संग जी हम राजा से भिखारी बने हुए हैं जैसे भारतीय संविधान में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेदकर जी ने हमें राजा बनाया है पर अज्ञानता के कारण सात संगत जी हम भिखारी बने हुए हैं जैसे महाराज जी फरमाते और सात संगत जी राजा की तरह हम कभी इस दर पर जाते हैं कभी दूसरे दर पर जाते हैं सोमवार किसी और दर, दर पर होते हैं मंगलवार किसी और दर, दर पर और वीरवार किसी और दर पर होते हैं सात संगत जी और सतगुरु दास महाराज जी गुरबाणी में फरमाते हैं कि वो, कि वो सारी दुनिया का मालिक तेरे ते अंदर बैठा है और तो सात संगत जी गुरबाणी का गु फरमान है हम हर रोज श्लोक पढ़ते हैं हर सो हीरा छाड़ कर करे आन की आस्ते नर दो जग जाएंगे सत्ता कर कि अपनी, अपनी अंदर जो हीरे जैसा, जैसा परमात्मा बैठा, बैठा है, है उसको, उसको छोड़कर जब हम कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते, जाते हैं ना ऐसे जो जीव, जीव है ना सांग जी वो नरकों के भागी बनते, बनते हैं ते नर दो जक जाएंगे दो जक भाव नरक ऐसे जो इंसान है जो अपने अंदर बैठे परमात्मा को छोड़कर इधर उधर भटक रहे हैं वो नरकों के भागी बनते हैं और सात संगत जी वैसा ही बाबा साहब डॉक्टर भीम अम्बेडकर जी की, की बात करें, करें। तो संविधान में भी हमें राजा बनाया है जी हम प्रधानमंत्री चुन सकते हैं, देशा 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 हैं। हम मुख्यमंत्री चुन सकते हैं जी पर अज्ञानता के कारण क्या हुआ हम उस राजा की तरह सिंहासन पर बैठे हैं पर अज्ञानता के कारण सास संगत जी हम भूल गए हैं कि हम इस देश के नागरिक हैं ये देश हमारा है सात जी चाहे, चाहे अब इस, इस प्रसंग को हम धार्मिक तौर पर जोड़ें चाहे राजनीतिक तौर पर सामाजिक तौर पर, पर सतसंगत जी गुरु रविदास महाराज जी ने बड़ी कृपा की है गुरु रविदास महाराज जी की गुरुवाणी बार-बार हमें जगाती है क्या तू सोया जागे या ना तै जीवन जग सच कर जा कि तू राजा के जैसे क्यों सोया पड़ा है तूने तुझे परमात्मा ने राजा बनाकर भेजा है सतसंगत जी वो परमपिता परमात्मा ने तुझे राजा बनाया है तू सिंहासन पर, पर बैठा है, है। पर सिंहासन पर, पर, पर बैठे-बैठे सत्संगत जी, जी हम सो गए वो सारी तो दुनिया, दुनिया का मालिक हमारे अंदर है, है। तिरगत जोन, जोन अचेत संभव पुन्न पाप असोच मानुख अवतार दुर्लभ ते ही संगत पोच, के सत्संगत जी परमात्मा ने ना अनेकों जीव पैदा किए हैं जिसमें कोई टेढ़ा है कोई सत्संगत जी कैसा है उनको सोचने की, सोचने की शक्ति नहीं, नहीं उनमें उनमें चेतनता नहीं, नहीं है, है सात जी अगर, अगर ये शक्ति मिली है, है वो इंसान को मिली है।, है और गुरबाणी का फरमान है कि हम अवतारों के जैसे पैदा हुए हैं पर अज्ञानता के कारण साध संगत जी हम भिखारी बने हुए हैं दर दर पर जाकर हम मांग रहे हैं और गुरबाणी का फरमान है जैसे श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी फरमाते हैं सब, सब कुछ कर्म है बाहर नहीं बाहर ढोले सो परम पुलाई कह हे जीव जो, जो कुछ है वो तेरे अंदर ही है, है जो बाहर ढुलता है ना सत्संगत जी, जी वो भ्रम में है, है। जग का रण तड़तीरत जाई रतन पदार्थ कटही मई कि जिस परमात्मा को ढूंढने के लिए तो तीर्थ स्थान पर जाता है वो परमपिता परमात्मा तेरे अंदर बैठा है कह रविदास हाथ पेने रे वो तो सत्संगत जी हाथ से भी नजदीक है फिर हम धार्मिक स्थानों पर तीर्थ स्थानों पर जंगल, जंगल पहाड़ में किसको ढूंढने के, के लिए जा रहे हैं सात जी हम जी ये नहीं कहते कि हमें धार्मिक स्थान पर, पर नहीं जाना चाहिए जाइए सात जी दर्शन दीदारे कीजिए वहां पर अगर कोई साधु संत है उससे वार्तालाप कीजिए ज्ञान गोष्ठी कीजिए उनसे ज्ञान लीजिए प्रसाद संग जी एक बात याद रखना जितने भी हमारे महान पुरुष हुए हैं सतगुरु हैं सबका एक ही फरमान है कि जब भी हमें सत्य की प्राप्ति होनी है, है हमारे शरीर में, में से ही होनी है, है। सतगुरुवदा सतगुरुवदास दा, महाराज जी समझाते हैं।, हैं अपतन का जो करया विचार तिस नहीं जम कंकर करया कवार सत्संगत जी हमें अपने शरीर से जुड़ना है इस शरीर के अंदर ही परमात्मा बैठा है सतगुरु पीपा महाराज जी फरमाते हैं जो ब्रह्मांड है सोई पिंड है जो खोजे सो पावे कि हे जीव जो परमात्मा ब्रह्मांड में है वही परमात्मा तेरे अंदर है भि� मिलेगा किसको सत्संगत जी जो खोज करता है और आज, आज सतगुरुदास महाराज जी ने कृपा की है हमें राजा की उदाहरण देके सत्संगत जी समझा रहे हैं जैसे वो है राजा पर सोने का सिंहासन है राज्य का राजा है पर नींद में सत्संगत जी भिखारी बना हुआ है और जब नींद खुलती है सपना टूटता है तो वो क्या देखता है मैं भिखारी नहीं मैं राजा ही हूं सपने में भिखारी है और सपना टूटते ही उसे पता लगता है मैं राजा हूं।, राजा हूं और इसी, इसी प्रकार साध संगत जी जब हमें गुरु का ज्ञान होता है जब हम ज्ञानवान होते, होते हो हैं ना फिर पता लगता पता है जब हम नींद से जागते हैं अज्ञानता के नींद कि वो परमपिता परमात्मा तो हमारे अंदर है हम उसके बच्चे हैं मंतु ज्योत स्वरूप है अपना मूल पहचान और साध संगत जी इसी प्रकार माफ करना सतसंगत जी ये एक सच्चाई है कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव भी अंबेडकर भी जी जितना हमें दे देकर गए, गए हम संभाल नहीं पाए हमें देश के हुक्मरान बनना था और सतसंगत जी समानता लेके आनी थी जात-पात को खत्म करना था पर बहुत ही अफसोस सतसंगत जी इतनी पावन पवित्र गुरुओं की गुरुवाणी पावन पवित्र संविधान दोनों के होने के बावजूद भी आज, आज भी भारत में जात प्रथा है।, है आज भी, भी लोग कोई अपने, अपने आप को बड़ा समझता है कोई अपने आप को छोटा समझता है समझता आज, आज भी सात संगत जी बहुत सारे अधिकार हैं जिनको मांगने के लिए संघर्ष करना पड़ता है बहुत सारे लोग हैं जो बिना इलाज के मर जाते हैं बहुत सारे लोग हैं सा संगत जी जिनको सुविधाएं नहीं मिल रही और, और ये जो संविधान है सात संग जी सबका है ये नहीं है, है। कि इनका है उनका नहीं है नहीं, है। है नहीं है। जी, अगर हम जात पात धर्म से ऊपर उठें तो ये सबका ही है ये जो भारत देश है ना सा जी सबका है और यही गुरुवाणी का फरमान है ऐसा चाहू राज में जहां मिला सबन को अन्न छोट बड़े सब संबस रविदास रवदास रह प्रसन्न और सासंगत जी ये समानता कब आएगी जब हम गुरुओं के दिखाए, दिखाए मार्ग पर चलेंगे जब हम जब सत्य, हम सत्य की, की प्राप्ति करेंगे, करेंगे सच के मार्ग पर चलेंगे जितने भी, भी बुरे भी कर्म हैं है, लालच है द्वेष है ऊंच नीच की भावना है इसको छोड़ देंगे सत्संगत जी कोबन जारो राम को मेरा टांडा लाद दिया जाए रे और सत्संगत जी पता गुरबानी क्या फरमाती है सतगुरु रविदास महाराज जी फरमाते हैं मूर्ख है जो करता है वर्ण अवर्ण विचार Osionfish. कि जो जात पात करते हैं ना, ना जो अपनी जात को बड़ा कहता, बड़ा कहता है वो भी मूर्ख है।, है और संग जी जो, जो, जो अपनी जात को छोटा कहता है गुरबाणी का फरमान है कि वो भी मूर्ख है मूर्ख है जो करत है वर्ण अबर्ण विचार और संग जी बेगमपुरा शहर को ना दुख अंदो नहीं तैठा फिर ही हम पावन पवित्र जो बेगमपुरा है वो बसा सकते हैं जी पावन जी, पवित्र, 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 पवित्र गुरबाणी के साथ, साथ जुड़िए गुरबाणी को समझने की कोशिश कीजिए उसके की अर्थों को, को समझिए और जी, जी जो में लिखा है उसके अनुसार अपने जीवन को ढालने की कोशिश कीजिए श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी का फरमान है सतगुरु नानक देव महाराज जी फरमाते हैं जात का गर्भ न करियो कोई सो ब्राह्मण हो जात का गर्भ नरक, नरक मूर्ख गवारा इस गर्भ ते गरब चल है बहुत विकारा उस जी जो मूर्ख लोग हैं ना सतगुरु नानक देव महाराज जी फरमाते हैं वो जात का गर्भ करते गरब हैं सो आइए ये जो जात पात धर्म की राजनीति की ये जो दीवारें बनी हुई हैं ना सात जिनको खत्म करें हम सब परमात्मा के बच्चे हैं सब गोविंद है सब गोविंद है गोविंद बिन नहीं कोई सतगुरु नामदेव महाराज जी फरमाते हैं कि हर इंसान में परमात्मा बैठा है सतगुरु रविदास महाराज जी फरमाते हैं सब में हर है हर में सब है हर अपनु जीना जाना कि हे जीव हम सब में ही परमात्मा बैठा है तभी सा, सत्संगत जी गुरबानी का फरमान है सत्संगत मिल रही है मादो जैसे मधुमखीरा कि सत्संगत जी जात-पात ऊंच-नीच की भावना छोड़कर हमें एक साथ आगे बढ़ना है हमें मधुमक्खियों के जैसे एक साथ मिलकर रहना है और साथ संगत जी हर इंसान की जरूरत एक जैसी है चाहे फिर वो ओ, किसी भी, भी धर्म का हो वर्ग का हो जो संसार ने बनाई किसी भी जात का हो जो, जो संसार ने जात बनाई उसको भी बनाई रोटी चाहिए खाने के लिए शुद्ध भोजन चाहिए साथ संगत जी बिना मिलावट के पीने के लिए बच्चों को साथ संगत जी बिना मिलावट का दूध चाहिए अच्छी शिक्षा चाहिए रोजगार चाहिए और बीमार होने पर अच्छे हॉस्पिटल डॉक्टर चाहिए। जब हमारी जरूरतें एक जैसी हैं तो हम अलग अलग संघर्ष क्यों कर रहे हैं जागिए गुरबाणी बार बार हमें जगाती है क्या तू सोया जागे ए आना तय जीवन जग सच कर जाना। हमें इंसान ही बनना है सात संगत जी अगर हम इंसान बन जाते हैं तो हम परमात्मा का रूप हो जाते हैं तो ही मोही, मोही, मोही तो ही तो ही अंतर कैसा जिस इंसान, जिस इंसान को सत्य, सत्य की, की, प्राप्ति की प्राप्ति हो जाती हो है कि ना मैं राजा ही हूँ और सात संगत जी हर इंसान परमात्मा का रूप है पर वह अज्ञानता में भूल गया है कि परमात्मा ने उसे राजे बनाकर भेजा है ये भारतीय संविधान उसे राजा बनाता है आइये सात संगत जी आज की पावन पवित्र पवित्रमृतवाणी का विचार सर्वन करें और इसको अपने जीवन में भी ग्रहण करें कि हम के नील से जागे और सात संगत जी समानता लेके आए भरम अडम्बर प्रखंड से निकले हर इंसान में परमात्मा के दर्शन करे सबका भला करें कोई भूखा है उसको रोटी खिलाए कोई जरूरतमंद है उसकी जरूरत पूरी करें कोई बीमार है इलाज के लिए पैसे नहीं है उसका इलाज करवाएं ਔਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਮਾਨਤਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੱਤੇ ਕੇ ਸਾਥ ਜੁੜੇ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਮਾਦੋ ਜੈਸੇ ਮਦੂ ਮਖੀਰਾ ਹਰ ਸੋ ਹੀਰਾ ਛਾੜ ਕੇ ਕਰੇ ਆਨ ਕੀ ਆਸ ਤੇ ਨਰ ਦੋ ਜਕ ਜਾਹਿੰਗੇ ਸਤ ਪਾਖ ਰਵਦਾਸ ਤੇ ਨਰ ਦੋ ਜਕ ਜਾਹਿੰਗੇ ਸਤ ਪਾਖ ਰਵਦਾਸ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਰਪੈ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰੂ ਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਜੈ ਗੁਰਦੇਵ ਧਨ ਗੁਰਦੇਵ ਸਤਨਾਮ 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 ਸੋਹਣ ਸਤਨਾਮ